हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सीतोपलादी चूर्ण के बारे में, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद चूर्ण है। जैसे कि सर्दी, जुकाम, खांसी, फीवर की प्रॉब्लमों को दूर करने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं सीतोपलादी चूर्ण के बारे में, इसके क्या फ़ायदे हैं और आप इसे किस पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं कि आपको फ़ायदा हो, इसके क्या इस्तेमाल है, किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं सीतोपलादी चूर्ण, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर काफ़ी आसानी से मिल जाती है। अगर हम बात करें सीतोपलादी चूर्ण, जो कि काफ़ी सारी फॉर्मों में आती है, जैसे कि काफ़ी सारी कंपनियों की बनाई हुई आती है, जैसे कि पतंजलि, डाबर, बैद्यनाथ और भी कंपनियों की बनाई हुई आपको ये मिल जाती है। अगर हम बात करें इसकी प्राइस की, तो आपको 100 रुपये की राउंड सारी कंपनियों की प्राइस में आपको मिल जाती है सीतोपलादी चूर्ण। अगर अब हम बात करें सीतोपलादी में क्या कॉम्बिनेशन है, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स से मिलकर बना हुआ है, तो इसमें जैसे कि दालचीनी, छोटा इलायची बीज, पिपली, बनसुलोचन और मिश्री जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से मिलकर बने हुए, जो कि घर में आसानी से मिल जाती हैं, जो कि होम रेमेडीज़ में भी आ जाती हैं आपकी। तो यही था इसके कॉम्बिनेशन में और ये इंग्रेडिएंट से मिलकर बना हुआ है। अगर अब हम बात करें सीतोपलादी के फ़ायदे, तो ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट और काफ़ी फ़ायदेमंद है। जैसे कि ये सर्दी, जुकाम, खांसी, अस्थमा की प्रॉब्लम, सांस लेने में दिक्कत होना, दमा की प्रॉब्लम, सांस फूल जाना, जल्द से जल्द सांस फूलने लगना, पाचन शक्ति के लिए भी काफ़ी यूज़फुल होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत करने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। इसके अलावा ये टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है, जो कि एंटीटॉक्सिन्स का काम करता है, जो कि हमारे लीवर में और हमारे शरीर में जमे बैड टॉक्सिन्स होते हैं उनको निकालने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। इसके अलावा यह एक्टिव टॉक्सिन्स को मजबूत करने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। यह यूटीआई के जरिए, जैसे कि पेशाब के जरिए निकालने के लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। इसके अलावा अगर आपको टाइफाइड का फीवर हो या फीवर जल्द से जल्द आता हो, उन सभी प्रॉब्लम में भी काफ़ी यूज़फुल होता है। इसके अलावा यह गले की खराश, थ्रोट इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, तो उन सभी प्रॉब्लम में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल है। अगर अब हम बात करें इसकी डोज़, तो आप इसे दिन में और 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं 5-5 ग्राम की डोज में। अगर हम बात करें किस तरीके से इस्तेमाल करना है, तो आप इसे चूर्ण के इस्तेमाल में भी कर सकते हैं। अगर आप इसे गुनगुने पानी में भी डाल के लेते हैं तो इससे भी काफ़ी यूज़फुल होगा और आप इस तरीके से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर अब हम बात करें किसको नहीं लेनी चाहिए या किसके साइड इफेक्ट्स है, तो ये काफ़ी यूज़फुल और ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसका कोई ऐसा साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं है और ये कोई भी ले सकता है, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो यही था इसके सीतोपलादी चूर्ण के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपको ये वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।